नमस्कार दोस्तों, मैं अमन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं दी एम कंपनी के एक और फ्रेश कमाल वीडियो में। और इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे और देखेंगे एक फ़र्स्ट लुक बहुत ही कमाल के प्रोडक्ट का, जो है ये जेब्रोनिक्स की तरफ से आने वाले पहले ट्रूली वायरलेस ब्लूटूथ ईयरफोन्स का। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जो बॉक्स है वो आप देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार का ये बॉक्स आता है जेब्रोनिक जेब साउंड बूम का। बॉक्स में पीछे की ओर कुछ की फीचर्स जो आपको इसमें दिए गए हैं, जो मैं वीडियो में आगे आपको बताऊंगा। जो कलर्स है वो आपको 3 वेरिएंट में ये मिल जाता है। एक है ब्लैक, एक ब्लैक विथ रेड और पूरे वाइट में भी आपको ये मिल जाता है। मेरे पास जो वेरिएंट है वो है पूरा ब्लैक कलर में। नीचे की ओर बॉक्स में इसकी प्राइस जो है वो मेंशन की गई है, जो है 2699, पर ये इसकी ओरिजिनल प्राइस नहीं है। आपकी ओरिजिनल प्राइस मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगा। तो कुछ इस टाइप का इसका बॉक्स है। तो चलिए अब इस बॉक्स को हम अनबॉक्स करते हैं। तो बॉक्स ओपन करते ही आपको सबसे पहले ये मिल जाता है मेन यूनिट। बॉक्स के नीचे हम देखते हैं तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले इसमें रखी हुई है एक चार्जिंग केबल, जो USB-C केबल है, जो बहुत ही अच्छी बात है इस प्राइस रेंज में। मैं आपको आगे प्राइस बता दूंगा इस वीडियो में। दूसरी जो चीज़ है वो है रीडिंग मटेरियल, रीडिंग मैनुअल, जो अभी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इसको भी हम अभी साइड में रख देते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ इसमें है वो है एक्स्ट्रा ईयर टिप्स, जो मीडियम है वो ईयरफोन्स में लगी हुई है, लार्ज और स्मॉल आपको इसमें मिल जाती है। इसको भी हम साइड में रख देते हैं। अब आते हैं हम मेन यूनिट पे। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसका चार्जिंग बॉक्स जो है, जो कैरी बॉक्स है, इसको हम सबसे पहले निकाल के देखते हैं। तो ये जो बॉक्स है वो किसी भी एंगल से चीप नहीं लगता है। फील जो है, बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है। ऊपर की ओर आपको जेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग जो है वो मिल जाती है बॉक्स में। नीचे बॉक्स में सामने की ओर आपको एक छोटी सी LED भी आपको इसमें मिल जाती है, जो मैं आपको आगे बताऊँगा। बॉक्स में पीछे की ओर भी आपको ब्रांडिंग मिल जाती है, जेब साउंड बूम लिखा हुआ है। और बॉक्स में साइड में आपको USB Type-C चार्जिंग भी आपको मिल जाती है, जो केस को 2 आवर्स में फुल चार्ज कर देती है। जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है, मैं वापस कहता हूँ। और अब आते हैं हम मेन ईयरफोन्स पे। तो ईयरफोन्स जो है वो आप देख सकते हैं कि नीचे ग्लोसी है और ऊपर मैट ब्लैक आपको मिल जाते हैं। जो ईयरफोन्स है वो एक एंगल पे टिल्ट किए हुए हैं, ताकि आपके ईयर में अच्छे से फिट हो सके। दोनों ही ईयरफोन्स में लेफ़्ट और राइट की मार्किंग क्लियरली दी हुई है। और अगर आप देखें तो नीचे जेब्रोनिक्स की जो ब्रांडिंग है वो वापस, जेब्रोनिक्स का जो लोगो है वो वापस आपको दिया हुआ है ग्लोसी ब्लैक फिनिश में। जो चारों ओर ईयरफोन्स में एक सिल्वर क्रोम जो आपको है वो लाइनिंग मिल जाती है, जो बहुत ही अच्छी लगती है। और चार्जिंग कनेक्टिंग पिन्स भी आपको इसमें मिल जाती है। तो अब इस दोनों ही ईयरफोन्स को हम बॉक्स में रख के देखते हैं कि क्या होता है। बॉक्स में भी आपको क्लियरली लेफ़्ट और राइट की मार्किंग दी हुई है, कौन सा ईयरफोन्स कहाँ पे रखना है। और ये मैग्नेटिक है, यानी कि आपके बॉक्स में से ये गिरने वाले नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने आप बॉक्स में रखा तो ये डायरेक्ट चार्ज होना शुरू हो गए हैं। तो अब मैं ईयरफोन्स निकाल के देखता हूँ। तो जैसे ही आप ईयरफोन्स को बॉक्स में से निकालते हैं, ये सीधे ही पेयरिंग मोड में आ जाते हैं। आप देख सकते हैं रेड और ब्लू ब्लिंकिंग, इसमें भी LED आपको दी गई है दोनों में ही। तो अब सिर्फ आपको अपने फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन करना है और ये आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाएंगे। इसमें ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है। दोनों ईयरफोन्स अब निकालेंगे तो पहले 5 सेकंड में ही ये दोनों ईयरफोन्स एक दूसरे के साथ पेयर हो जाएंगे। और फिर आपको एक ईयरफोन जो है वो अपने फ़ोन के साथ ब्लूटूथ से पेयर करना है। बॉक्स में बात करें तो पीछे की ओर की फीचर्स दिए हुए हैं, जैसे कि ब्लूटूथ 5.0, स्प्लैश प्रूफ है, कॉल फंक्शन है, टच कंट्रोल मिल जाते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, स्टेरियो साउंड। तो इस प्राइस ब्रैकेट में बहुत ही कमाल के ये ब्लूटूथ ईयरफोन्स। तो अब मैं आपको इसे पहन के बताता हूँ। आप देख सकते हैं कि ये ईयरफोन्स कैसे लगते हैं। बहुत ही लाइट वेट है और बहुत ही कंफर्टेबल है, और ये ज़रा सा भी आपके ईयर से ये निकलेंगे नहीं। बहुत ही टाइट फिटिंग है पर कंफर्टेबल है। तो दोस्तों, अगर अब मैं इस प्रोडक्ट की बात करूं तो ये बहुत ही अच्छे हैं अपनी प्राइस रेंज में। ये आपको अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट दोनों पे ही मिल जाएंगे। प्राइस जो है वो वेरी करती है 1500 से लेकर 2000 तक
प्राइस जो है वो वेरी करती है। ये 3 कलर वेरिएंट में अवेलेबल है, एक है ये पूरा ब्लैक, एक है पूरा वाइट और एक ब्लैक विथ रेड कलर में भी ये आपको अवेलेबल है। बॉक्स जो है वो थोड़ा सा बल्की लग सकता है कई लोगों को, क्योंकि ये वर्टिकल नहीं है बल्कि हॉरिजॉन्टल में आपको दिया हुआ है। एयरपॉड्स या उसकी कॉपी नहीं है ये। और जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही प्रीमियम है। अगर मैं केस की बात करूँ या ईयरफोन्स की बात करूँ तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही आपको प्रीमियम मिल जाती है। बैटरी बैकअप की बात करूँ तो जो ईयरफोन्स हैं वो 6 आवर्स की बैटरी बैकअप देते हैं 50% वॉल्यूम में, और जो केस है वो इसे 5 बार तक चार्ज कर सकता है, यानी कि टोटल आपको 30 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है, जो बहुत ही कमाल की बात है। फीचर्स भी बहुत ही अच्छे हैं, जैसे कि टच कंट्रोल्स मिल जाते हैं आपको, वॉइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट आपको मिल जाता है। लॉन्ग टच करने से वॉइस असिस्टेंट आपके फ़ोन में एक्टिवेट हो जाएगा, और ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का यूज़ भी किया गया है, जो भी बहुत अच्छी बात है। और USB Type-C चार्जिंग मिल जाता है, जो केस को 2 आवर्स में फुली चार्ज कर देता है। दूसरे जो फीचर्स है वो है स्प्लैश प्रूफ है ये, और कॉल फंक्शन भी आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल प्रोडक्ट की बात करो तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी है, साउंड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है फर्स्ट इंप्रेशन में। इसका डिटेल रिव्यू मैं आज से ठीक 15 दिन बाद आपको दूंगा एक दूसरे वीडियो में, जिसमें आपको प्रोज एंड कॉन्स दोनों ही मिल जाएंगे। अगर आपको ये प्रोडक्ट जो है वो परचेज़ करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट दोनों पे ही ये अवेलेबल है। तो दोस्तों बस आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहूँगा।